दूर किसी जंगल में दो पेड़ साथ साथ थे। उन दोनों में से एक पेड़ हरा भरा और आम के फलों से भरा था और दूसरा पेड़ बहुत ही कमजोर था और उसकी शाखाएं भी सूखी हुई थी। आम का पेड़ बड़ा ही घमंडी था। वह हर समय अपने साथ वाले सूखे पेड़ का मजाक उड़ाता रहता था। तुम देखना, एक दिन लकड़हारा आएगा और तुम्हें काट कर ले जाएगा और वो तुम्हारी सूखी शाखाओं से आग जलाएगा। इस तरह तेरा जीवन आग में जलकर खत्म होगा। तू आग में जलकर मरेगा, आग में जलकर। अगर मेरे जीवन का अंत ऐसा होगा तो तू कौन सा 100 साल जिएगा? और जिन फलों का तुम्हें इतना घमंड है वो कौन से तुझ पर पूरी उम्र रहेंगे? एक दिन लकड़हारा आएगा और वो तुझे भी काट कर ले जाएगा। चिड़िया, कालू और गोरी उड़ते हुए उसी दिशा की तरफ आ रहे थे। वो हरा भरा आम का पेड़ उन्हें दूर से ही देख लेता है और वो अपने पड़ोसी सूखे पेड़ से कहता है, पक्षी इसी तरफ आ रहे हैं, वो जरूर मेरे ऊपर ही अपना घोंसला बनाएंगे। तू पहले भी अकेला था और अब भी अकेला ही रहेगा और तू अकेला ही मरेगा। वो तीनों आकर पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। कालू, इतना लंबा सफर तय करने के बाद मैं तो बहुत थक गई हूँ। पेड़ उन पक्षियों से कहता है, पक्षियों, तुम एक काम करो, मेरे ऊपर अपना घोंसला बना लो और आराम करो। पेड़ भाई, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। हम तुम्हारे ऊपर ही अपना घोंसला बना लेते हैं। ना चिड़िया, ये पेड़ तो घोंसला बनाने के लिए मुझे कह रहा है। तुम कोई दूसरा पेड़ देख लो, मैं तो तुम्हें इस पर घोंसला बनाने नहीं दूंगी। जंगल के सारे पेड़ तो साझे हैं, फिर ये पेड़ अकेला तुम्हारा कैसे हो गया? हाँ, सारे पेड़ साझे हैं, पर ये पेड़ मुझे पसंद आ गया है। हाँ चिड़िया, ये पेड़ अब हमारा है, तुम कोई और पेड़ ढूंढ लो। तभी वो सूखा पेड़ कहता है, चिड़िया, तुम मेरे ऊपर अपना घोंसला बना लो। चिड़िया, तुम इस पर अपना घोंसला मत बनाना, ये ना तो तुम्हें छाया देगा और ना ही फल। नहीं चिड़िया, ऐसी बात नहीं है, बस पानी ना मिलने के कारण मैं सूख रहा हूँ। अगर तुम मेरी देखभाल करोगी, मुझे पानी दोगी, तो मैं भी तुम्हें खूब फल दूंगा और फिर से हरा भरा हो जाऊंगा। गोरी और कालू, तुम बनाओ उस पेड़ पर अपना घोंसला, पर मैं तो इसी सूखे पेड़ पर ही अपना घोंसला बनाऊंगी। चिड़िया उस सूखे पेड़ पर अपना घोंसला बना लेती है और कौवा और कौवी हरे भरे आम के पेड़ पर अपना घोंसला बनाते हैं। वो सफर के कारण थके हुए थे और जल्दी ही सो जाते हैं। तुम देखना, ये चिड़िया भी तेरा साथ ज्यादा दिन नहीं देगी। जब इसे खाने को कुछ ना मिला तो ये यहाँ से भाग जाएगी और तू फिर से अकेला हो जाएगा। कौवों की दोस्ती भी मुझे अच्छे से पता है, मेरा ये हाल भी एक कौवे ने ही किया था। सुबह हो जाती है, चिड़िया को भूख लगी थी। वो कौवों के पास आम लेने जाती है। गोरी, मुझे बहुत भूख लगी है, क्या मैं पेड़ से एक आम तोड़ लूं? नहीं चिड़िया, ये पेड़ तो मेरा है, तू अपने पेड़ के पास जा, यहाँ तुझे कुछ मिलने वाला नहीं। चिड़िया, तुम मेरे लिए पानी लेकर आओ, मुझे बड़ी प्यास लगी है। कुछ दिनों में बारिश हो जाएगी और मैं फूल जाऊंगा और मेरे फल फिर तुम खाओगी। चिड़िया वहां से चली जाती है
वो अपने लिए दाना ढूंढती है और दाना खाने के बाद वो नदी से पानी लाती है और उस सूखे पेड़ को पानी पिलाती है। दूसरी तरफ दोनों कौवे उस पेड़ के फल खाते और दिन भर अपने घोंसले में सोए रहते। वो उस पेड़ का जरा भी ख्याल ना रखते। चिड़िया, तुम जितना चाहे इसे पानी पिला दो, पर ये पेड़ तुम्हें कुछ देने वाला नहीं। घमंडी पेड़, तुम बहुत ही बुरे हो। जिस दिन तेरे फल खत्म होंगे तब तुम देखना कि ये कौवे तुम्हारे साथ क्या करते हैं। उधर गोरी मजे से अपने घोंसले में सोई थी। गोरी, उठो, चलो हम पेड़ को पानी ही दे देते हैं, कितनी गर्मी है। कालू, तुम ना मुझे सोने दो, और ये पेड़ को पानी देना मुझसे तो ये सब ना होगा। दिन गुजरते गए। कौवा और कौवी आम खाते और सोए रहते। तीसरा तो कोई काम ही नहीं था उन्हें। और फिर धीरे धीरे उस पेड़ पर फल कम होने लगे और प्यास के मारे तो उस पेड़ का बुरा हाल हो गया था। पर उसमें अभी भी बड़ा घमंड था और वो अपने पड़ोसी पेड़ और चिड़िया से बात ना करता था। चिड़िया बहन, मुझे लग रहा है कि कल बारिश होगी और बारिश के बाद मैं फूल जाऊंगा और मुझ पर भी फल लगेंगे। मेरे फल लाल रंग के बहुत मीठे होते हैं। कौवा और कौवी नदी पर बैठे थे। गोरी कालू से कहती है, कालू जी, अब उस आम के पेड़ पर बस एक ही आम बचा है। कल हम वो आम भी खा लेंगे और यहाँ से चले जाएंगे। उसके बाद हम नया पेड़ ढूंढेंगे और उसी से दोस्ती करेंगे। हाँ गोरी, इस बार हम सेब के पेड़ से दोस्ती करेंगे। अगली सुबह वो दोनों एक बचा हुआ आम भी खा लेते हैं। चलो कालू, अब हम यहाँ से चलते हैं। कौवो, तुम कहाँ जा रहे हो? पेड़ जी, अब तो आपके सारे आम खत्म हो गए। अब हम तो यहाँ से जा रहे हैं। हम किसी नए पेड़ की तलाश करेंगे जिस पर खूब फल हो। फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं और वो पेड़ रोता रह जाता है। चले गए वो बुरे कौवे, चले गए मुझे अकेला छोड़कर। मेरे पड़ोसी, मेरे दोस्त, तुम रो मत। मैं और चिड़िया है ना तुम्हारे साथ। मगर तुम्हें मेरी वो बात याद कर है ना, मैंने तुम्हें कहा था ये कौवे किसी के दोस्त नहीं होते। हाँ मेरे दोस्त, मुझे अच्छे से याद है। तुम मुझे माफ कर दो, मुझे खुद पर बड़ा घमंड था। फिर दोपहर के बाद आसमान पर बादल छा जाते हैं और तेज बारिश शुरू हो जाती है। पेड़ और पक्षी बहुत ही खुश थे। उन्हें बारिश से नया जीवन जो मिल गया था। कुछ ही दिनों बाद चिड़िया का पेड़ भी हरा भरा हो जाता है और उस पर मीठे मीठे लाल फल लग जाते हैं।